না, জয়পুর যেতে চেয়েছিলাম সার্ভিস করাতে, কিন্তু জয়পুর যাওয়া হচ্ছে না। মেরা বাইক কব তক দেগা? কাল তক হো জায়েগা ক্যা? পক্কা? হ্যাঁ পক্কা, দেখ লে। ওলা আনে ওলা হ্যাঁ ভাই আ গিয়া। এখানে ক্যাপটাও রয়েছে রয়্যাল ক্যাপে, পাশে আর একটা হোটেল খুলেছে, এটা অনলি টাকার জন্য, বাট এখানে ব্রেকফাস্ট লাঞ্চ কিছুই পাওয়া যায় না। गुड मॉर्निंग गाइस, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग बाय यूट्यूब चैनल, वेलकम बैक टू माय अनदर ब्लॉग। हमें सत्य अनेक दिन धरे घोरा घूरी पड़े, बाइकर कंडीशन एत खराब हो गया, बाइक चलाना लायक नहीं है। तो सच बताओ तो, सॉरी फिर से हिंदी हो रहा है। तो आज के जाच्छी हमारे भाईर शोरूम है, और बाइक एत प्रॉब्लम, तो बाइक चलाते खूब ही प्रॉब्लम हो। और আপনাদেরকে বলেছিলাম আমি যে 15 তারিখে একটা রাইডে যাচ্ছি আমি, আর এই রাইডটা আমাদের ইন্ডিয়ান বিগেস্ট রাইড, সবথেকে একটা বড় রাইড ইন মাই লাইফ। তো কেননা জয়পুর যেতে চেয়েছিলাম সার্ভিস করাতে, কিন্তু জয়পুর যাওয়া হচ্ছে না, কেননা আমার এই মুহূর্তে টাইম নেই, অনেক কষ্ট করে টাইম বের করে আসলাম। এখন যাচ্ছি ভাইয়ের কাছে, দেখি সার্ভিসিংয়ে কী কী করতে হবে। তো আমি এখন আছি বাপি ইন্ডাস্ট্রি এরিয়া, দশা বাপি ইন্ডাস্ট্রি এরিয়া। তো এখান থেকে সামথিং 15 কিলোমিটার দূরে পড়বে ভাইয়ের দোকান সব। বাইকে এত প্রবলেম হচ্ছে না, আমি 100 স্পিডের উপরে উঠাতে পারছি না, মানে এমন মনে হচ্ছে বাইকের চাকাটাকে ঘুরে যাবে, সেরকম একটা ব্যাপার। মাই গড, 91 101 में चल रहा है, ऐसे लग रहा है बाइक खुल जाएगा, गिर जाएगा। रोड भी बहुत अच्छा है, साफ है बिल्कुल। और এখানে অনেক ইন্ডাস্ট্রিয়াল এরিয়া, অনেক ফ্যাক্টরি রয়েছে, সামথিং 200 এর উপর। এই যে রোড, মানে এর উপরে রোড নেই, আর আমার বাড়ি থেকে সামথিং 15 কিলোমিটার পরে, তো 15 কিলোমিটারে সামথিং 10 কিলোমিটার সোজা রোড, বিলকুল স্ট্রেট। দেখো, ও মাই গড, মোটামুটি এখানে হায়া বসাবি কোনো প্রবলেম হবে না, মানে ওর থেকেও ভালো একটা গাড়ি দরকার। এ হে রাধারানী হোটেল, যেটার ব্লক আগের দিন আমি বানিয়েছিলাম। আর টাইম থাকলে দাঁড়াতাম এখানে, কিন্তু এখন টাইম নেই, কেননা ভাই আমাকে বলেছে যে 3টার আগে আসতে হবে, কেননা 3টে পর্যন্ত সার্ভিসিং সেন্টার খোলা থাকে, তো 3টের আগে আমার কাজগুলো কমপ্লিট করতে হবে। ও মাই গড, বাইক যে কীভাবে চালাচ্ছে আমি জানি, এত প্রবলেম বাইকে, মনে হচ্ছে চাকাটাকে খুলে যাবে একদম। সামনেই চলে আসবে রয়্যাল প্রতাপ হোটেল, এটা একটা ভাইয়ের হোটেল, অনেকদিন ধরে এখানে আসা হয় না। ভাই অনেকবার করে কল করেছে যে ভিকি ভাই, তুমি দার্জিলিং থেকে ঘুরে আসার পরে হোটেলে এখনো পর্যন্ত আসনি। এইটা এখানে ক্যাপটাও রয়েছে রয়্যাল ক্যাপে, পাশে আর একটা হোটেল খুলেছে, এটা অনলি টাকার জন্য, বাট এখানে ব্রেকফাস্ট লাঞ্চ কিছুই পাওয়া যায় না। বাদ বাকি এই রোডে অনেক হোটেল হয়ে গেছে নতুন নতুন। সামনে এখানে আগ্রা 180 কিলোমিটার, দশা 0.5, লালচুপ 39। তো এখান থেকে আগ্রাও বেশি দূরে পড়ে না, আগ্রার তাজমহল এখান থেকে 200 কিলোমিটারের ভিতরেই, 190 কিলোমিটার মতো। আর
लद्दाखे दशा अनेक भलो सीटी हमें दस बसर दशा डिस्ट्रिक्ट काटिए दिए तो अनेक भलो बट हमारे एक प्रॉब्लम बैड हैबिट जो सवार नहीं बैड हैबिट एटाई पंद्रह दिन एखे थी पंद्रह दिन आउट अफ स्टेट ना आउट अफ कान्ट्री थी एटाई हमार मेन प्रॉब्लम हमें एत दिन धरे राजस्थान आसी एखो पर्त जयपुर फुलफिल घूरी हमें ए हे दशा का आबहवा এটা স্টেশনের ওভারব্রিজ দশা ও মাই গড বাইক চালাচ্ছি মনে হচ্ছে গরুর গাড়ি চালাচ্ছি পাগল হয়ে যাব আমি এই বাইক চালাতে গেলে বাপ রে বাপ কিতনা ক্রাউড হ্যায় আজ পতা নেই ক্যা হ্যায় ক্যা চক্কর ইতনা ক্রাউড হোনে কা মতলব ক্যা হ্যায় आ गया बहुत टाइम बाद इतना गाड़ी आया पता नहीं मेरा गाड़ी का कितना बजे करेगा ऐसे में मुझे आठ दिन चाहिए बहुत मुझे लगा टाइम लगेगा तो आ ही जाता हूँ क्या दिक्कत ये भाई का शॉप आगे बहुत गाड़ियाँ खड़ी हैं क्या ले अच्छा बाइक का अब काम कर सकता है बाइक का तो इसके कपड़े का थोड़ा पोंछ दे इसको इस तरह यहाँ गया दुकान का हैं दुकान का स्टाइल अरे दूसरा ले जा कपड़ा साफ ले ले भाई नहीं मुझे मुझे केटीएम का सर्विस कराना है भाई आप जानते हैं काम तो मैंने आशा कर आज के सर्विस करब सर्विस कर ले बाइक ठीक हो जाए बट से हलो ना भाई बोल आर कल के आसते सकाल नौटार समय तो चलो और कि करा जाए क्यों आज के सान्डे तो हमें जानतम आज के सान्डे बट तीन बजे तक खोला थे वोर सार्विसिंग हमें सेटाई जानतम क्योंकि बैड लाक वो सेलेट आसे आज के तो हमार बाइक आज के सार्विस हलो ना तो कल के टुमरो आबार आसब हमें बाद बाकी हमें एखन जाच्छी बाड़ी आबार वेलकम बैक होम भालोई लागे सारा दिन जदि केउ पेट्रोल हमार फुल टैंक कर दी तो सारा दिन हमें राइड करतम किन्तु प्रॉब्लम टाका नहीं मेरा बाइक कब तक देगा कल तक हो जाएगा क्या पक्का हैं पक्का देख ले पक्का ना कल कितना बजे आऊँ सुबह दस बजे दस बजे तक तैयार हो जाएगा आज नहीं आऊँगा बाइक का सर्विस ही नहीं हुआ कल ही आऊँगा क्या करे तो ये जो है ना ये बोल्ट जो है ये बोल्ट थोड़ा सा ब्लैक कर देना और कल आके फिर देख रहा हूँ क्या क्या प्रॉब्लम और है ना बात बाकी स्पीड का एक बार ध्यान रखना स्पीड पकड़ ही नहीं रहा है बहुत प्रॉब्लम हो रहा है ठीक है तो भैया आज गाड़ी नहीं दे पाया तो उसका बुलेट दे दिया आज फिर से मुझे बुलेट चलाना पड़ेगा आज बंद तो नहीं होगा बुलेट क्या हाँ वो तो ले रहा हूँ बंद तो नहीं हो जाएगा आज आज नहीं होगा ठीक करा लिया था अरे यार मुझे फिर बंद हो जाता हूँ चलो देखता हूँ क्या है ना पिछली बार जब बुलेट लेके गया था मेरा पास से बंद हो गया था दो तीन बार तो अभी भी डर लगता है जो अगर रास्ता में अगर बंद हो जाए तो भाई का बुलेट दे दिया मुझे अभी जा रहा हूँ मैं घर क्योंकि मुझे फिर से दोबारा आना पड़ेगा चल ना देखी नहीं हमें
दबाओ, बटन दबाओ। मेरा पास आते ही खराब हो जाता है क्या? देखा ये चीज होता है? नहीं अभी तो चला है इसको। ये बंद क्यों हो जाता है ऐसी? भाई यार मुझे रिस्क लगता है, अगर कोई यार बेइज्जती हो जाता है कोई रास्ता में होता है। तू बैठ के देख। देखा ये शायद मेरा दुश्मन है, बुलेट ही मेरा दुश्मन है। मैं जब ही चलाने आता हूँ तब स्टार्ट नहीं लेता है, कोई ना कोई प्रॉब्लम खड़े हो जाता है। अरे किस्मत मेरी, फूटी किस्मत। इसमें तो कुछ तो प्रॉब्लम है, होता नहीं कभी कभी भाई। आ गया ना अब लाइन पे। अब स्टार्ट करो। अभी अभी तो लड़का चला गया। तो मेरा हाथ में जादू है। तो भाई फाइनली कर दिया मुझे, स्टार्ट हो गया। अभी अभी जा रहा हूँ हम लोग बाईपास। चल, ओ माय गॉड, वाओ क्या फील, बहुत अच्छा लग रहा है। ऐसी लग रहा है सबसे ऊपर हूँ मैं। हाय हाय हाय, क्या सीन है। डर भी लगता है मुझे गाड़ी चलाने में, KTM जैसा भगा नहीं सकता हूँ मैं, धीरे धीरे चलता हूँ क्योंकि आई एम वेरी अनकम्फर्टेबल। ये बाइक पहले नहीं चलाया मैंने। दोशा बाबरी चलाओ अब। हाय हाय रे, बहुत उम्मीद करके आया था आज मेरा बाइक का सर्विस पूरा कंप्लीट हो जाएगा, बट आज भी बैड लक, मेरा सर्विस कंप्लीट नहीं हुआ, कल फिर आना पड़ेगा। वाओ क्या खूबसूरत नज़ारा है। दो तीन दिन इंतज़ार करने के बाद में फाइनली मेरा बाइक का काम कंप्लीट हो गया। और भाई अभी कॉल किया था जो, भाई तेरा बाइक क्या कंप्लीट हो गया, जल्दी आ जा। तो उसका बुलेट मेरे पास था, तो अभी मैंने तेल डलाया। अभी फिर दोशा जा रहा हूँ उसके शॉप पे, और जाने के बाद मैं अच्छी लग रहा है, कितना दिन मेरा बाइक नहीं देखा, कितना दिन ड्राइव नहीं किया। अभी दो दिन से बोर हो रहा हूँ बुलेट चला चला के। भाई आ गया आ गया आ गया। उसमें दो दिन से बहुत ज़्यादा परेशान हो गया था, और क्या ना बाइक इधर था, बाइक कभी चला के देखूँगा, पता नहीं बाइक ठीक है ना नहीं, एक बार चला के देखना है। तो भाई से अभी मिल के आता हूँ। भाई बता रहा है, चलो भाई बता रहा है चला के आ गया, बढ़िया कंफर्टेबल। चलो देखता हूँ एक बार चला के, ये है मेरी बाइक, पता नहीं इसका कैसा है कंडीशन अभी। एक बार चला के एक बार टेस्ट ड्राइव तो लेना ही है, नहीं तो नहीं हो रहा। बिल्कुल स्पीड नहीं जा रहा, ऐसे चलाना बहुत ही मुश्किल है मेरे लिए। इंडिकेटर नहीं लगा, कुछ भी नहीं लगाया, ऐसे कैसे। कुछ भी नहीं हो यार, स्पीड ही नहीं पकड़ रहा है, स्पीड नहीं पकड़ रहा है, अप डाउन हो रहा है पिकअप, लुकिंग ग्लास भी नहीं लगाया। सफाई कर रहा है, सफाई हो गया। ये हमारा बहुत प्यारा सा भाई है, ये बिना कहे मेरा ये वाला फिक्स करा दिया, ठीक करा दिया। और बात बाकी भैया, ये इसका क्या नाम? फिर कम इसमें प्रॉब्लम था ना, और कुछ प्रॉब्लम? हाँ
ये मोटर प्रॉब्लम थी इसमें, ये है ना इसमें फिल्टर, ये चौक हो जाता है इसका, ये अलग से नहीं हो गया भाई कंप्लीट। मैं इसका लुकिंग ग्लास भी लगा लिया, क्या ना पिछली बार जब गया था बिना लुकिंग ग्लास में गया था थोड़ा पुलिस पकड़ लिया था, दो बात मुझे सुना दिया था, जब इतना सा राइडर हो सब जगह घूमते हो लेकिन लुकिंग ग्लास बिना कैसे गया बाइक ड्राइव करते हो। तो इस बार ऐसी गलती नहीं करूँगा, सब कुछ फिट करा के ऑल ओके। तो अभी तैयारी करूँगा 15 तारीख के लिए क्योंकि मुझे कल निकलना है। बात बाकी भाई का लक्ष्मी ऑटोमोबाइल जहाँ से मैंने सर्विस कराया, बहुत ही अच्छा सर्विस करता है, और कहना इधर से सर्विस कराने मुझे 50-60 किलोमीटर दूर जाना पड़ता है जयपुर में, तो ये इस बार भाई को पास ही करा रहा हूँ। मेरा थोड़ा सा दूर जाना नहीं पड़ रहा है, इधर से सर्विस हो रहा है, मेरे लिए बहुत ही खुशी की बात है। तो बाय बाय चलता हूँ, ठीक है चलता हूँ मैं। ये भाई संडे को जयपुर, इस संडे को कैसे जाऊँगा? नहीं ऐसे जितना सा अभी ड्राइव किया है ना पहले से तो काफ़ी बेटर है, लेकिन अभी देखना है 100 से ऊपर कैसे भागता है, बस उतना सा देखना है इसका ऑल। और क्या सरफराज, बाय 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 भाई। तो चलो चलता है, भाई ने सर्विस करा दिया बाइक का। बाकी बढ़िया है ऐसी, तो मुझे थोड़ा सा पेट्रोल लेना है, पेट्रोल लेके फिर जाना है। अभी पेट्रोल नहीं है, अभी पेट्रोल डलाना पड़ेगा, फ्यूल बिल्कुल नहीं है। तो अभी देखता हूँ मेरा बाइक का कंडीशन कैसा है, अब थोड़ा सा भगाना पड़ेगा। अच्छा है, पहले से बेटर है, बट इतना भी खास नहीं है, अभी भी थोड़ा सा मिसिंग कर रहा है। कंप्लीट नहीं हुआ अभी तक, बाइक चला के इतना मजा नहीं आ रहा है जैसे सोचा था, बिल्कुल ऐसी नहीं है, पहला वाला फील नहीं आ रहा है यार। न्यू मॉडल ली